नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके मोबाइल का स्क्रीन फ्रीज हो जाए। स्क्रीन फ्रीज होने का मतलब कि अगर आपका मोबाइल कुछ टाइम पहले तक काम कर रहा था लेकिन अचानक से काम करना बंद कर दे रहा है, तो उसको कैसे सही करें। मैंने सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन पर्पज़ के लिए ये मोबाइल रखा है। ये वन प्लस का मोबाइल है, आप देख सकते हैं। ये वन प्लस का CE3 मॉडल है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको कैसे सही करेंगे। अभी तो ये मोबाइल वर्किंग है, इसका टच काम कर रहा है, लेकिन अगर आपका मोबाइल अगर टच काम करना बंद कर दे तो आप क्या करें कि वॉल्यूम का जो बटन होता है प्लस और माइनस, जिससे आवाज़ बढ़ती है और जिससे आवाज़ घटती है, ये दोनों बटन को एक साथ प्रेस करें और साथ में पावर बटन प्रेस करें। ये आप 30 सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे तो आपका मोबाइल ऑटोमेटिक रीस्टार्ट हो जाएगा। और आपका उस सॉफ्टवेयर की वजह से अगर आपका मोबाइल स्क्रीन फ्रीज पे चला गया था तो वो सही हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं, मैं ये मोबाइल अभी स्विच ऑफ हो गया और अभी हम इसको ऑन करेंगे। ऑन करने के लिए पावर बटन प्रेस करें, ये ऑन हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।